उत्तर पश्चिम रेलवे मजदूर संघ से जुड़े रेल कर्मियों ने अजमेर रेलवे स्टेशन पर हल्ला बोल प्रदर्शन किया। उनका रोष संरक्षण से रिक्त पड़े पदों को लेकर था। प्रदर्शन के जरिए रेलवे बोर्ड से पदों को भरने की मांग की गई। यूपी आरएमएस के मंडल अध्यक्ष एसआई जेकब ने बताया कि रेल संस्थान को सुचारू रूप से चलाने के लिए आवश्यक श्रम शक्ति एवं सामग्री उपलब्ध कराने में रेल प्रशासन पूर्ण रूप से नाकाम हो गया है। रेलवे बोर्ड द्वारा निर्धारित बेंच मार्किंग के अनुसार आवश्यक श्रम शक्ति का केवल 60% पद ही स्वीकृत है। उनमें भी 30 से 40% रिक्त चल रहे हैं। इसके फलस्वरूप कार्यरत कर्मचारियों पर 3 गुना कार्यभार है। उन्होंने संरक्षा से जुड़े सभी पदों को शीघ्र भरे जाने की मांग की है। साथ ही बिना पक्ष सुने कर्मचारियों को रेल सेवा से निष्कासित करने वाले काला कानून को समाप्त करने की मांग भी की गई। प्रदर्शन में के गुप्ता, अनीश वाजपेयी, जुबेर अहमद, कमल धवन, चंद्रशेखर सिंह, प्रदीप सिंह सहित सैकड़ों कर्मचारियों ने भाग लिया। आज दिनांक 27/9/2017 को यूपीआरएमएस अजमेर मंडल के आह्वान पर अजमेर सहित अजमेर मंडल का विभिन्न स्टेशनों जैसे आबू रोड, फालना, जवाईबान, मारवाड़, भीलवाड़ा, मावली, उदयपुर सहित अजमेर सहित इन तमाम स्टेशनों में हल्ला बोल कार्यक्रम के अंतर्गत विरोध प्रदर्शन किया गया। इस विरोध प्रदर्शन से हम रेल प्रशासन को चेताना चाहता है कि वर्तमान में रेल कर्मचारियों का स्थिति बहुत ही दयनीय है, क्योंकि जो सुरक्षा से जुड़े तमाम डिपार्टमेंट की तमाम रिक्तियों में 30 से 40% जो स्वीकृत संवर्ग में 30 से 40% रिक्तियाँ हैं। ये तब है रेलवे बोर्ड द्वारा निर्धारित बेंचमार्किंग के अनुसार जितना पद होना चाहिए उसकी लगभग 60 से 65% पद ही स्वीकृत है। बहुत संक्षिप्त में बताया जाए तो जहां 180 पद की जरूरत होता है वहां केवल 100 पद स्वीकृत हो जाता है। उस 100 में भी 60 या 65 आदमी काम कर रहा है, यानी 180 आदमी का काम केवल 60 कर्मचारियों से लिया जा रहा है। 3 गुना कार्यभार कार्यरत कर्मचारियों पर है। इसलिए इस जो विस्फोटक स्थिति के बारे में रेल प्रशासन को चेताना हमारा उत्तरदायित्व है। ठीक इसी तरह से बहुत सारे अन्य समस्या है। कार्यस्थल पर कम से कम शुद्ध पेयजल का व्यवस्था सुनिश्चित करना, अगर उनको विश्राम के समय पर बैठने का व्यवस्था सुनिश्चित करना, या अस्पताल में जावे तो उनको दवाई, जीवन रक्षक दवाई मिलना, या उनकी रेल आवासों की स्थिति में अवश्य सुधार करना, इन तमाम इश्यूज से रेल कर्मचारी काफ़ी पीड़ित हैं। इन तमाम इश्यूज के ओर पर रेल प्रशासन का ध्यान आकर्षण करने हेतु उनको चेताने के लिए हमने पूरा मंडल स्तर पर इस तरह से विरोध प्रदर्शन हल्ला बोल आंदोलन के अंतर्गत किया गया।